This is my favorite these days. This is to protect me from evil Nagin. Like every time is like tumne galat earrings pehne and I'm like no, it is like that. By the way, I got this jewelry box from Lifestyle. So this looks like this. हेलो एवरीवन, दिस इज कृष्णा मुखर्जी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल. सो आज हम बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा वीडियो बना रहे हैं. एक्चुअली मैं काफ़ी टाइम से आप लोगों के कमेंट्स पढ़ रही थी एंड काफ़ी लोग मुझे एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी टाइम से बोल रहे थे, वो है मेरी ज्वेलरी. काफ़ी सारे लोग मेरी ज्वेलरी कलेक्शन देखना चाहते हैं. सो टुडे टाटा. Today I'm gonna make a video on my jewelry collection. So first of all, first part में मैं आपको मेरी western jewelry दिखाऊंगी and then second part मैं आपको मेरी Indian jewelry दिखाऊंगी. So let's get it started. So first of all, I'm gonna show you all my earring collection. कुछ इधर है, कुछ उधर है, जो यहाँ पे है वो पहले यहाँ पे दिखाते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो पर्ल के ईयरिंग्स हैं ये मेरे फेवरेट हैं एंड मोस्टली मैं ये पहनती हूँ. आप लोगों ने मुझे देखा ही होगा पहनते हुए. उसके बाद ये जो सिल्वर ईयरिंग्स हैं ये भी हर किसी आउटफिट के साथ जाते हैं एंड मैं ये बहुत ज़्यादा पहनती हूँ. आई गॉट दीज फ्रॉम H&M. उसके बाद ये छोटे छोटे जो मून हाफ मून ईयरिंग्स हैं, दीज आर फ्रॉम सर्वोस्की एंड चिकी गॉट मी दीज because I am obsessed with the moon. And ये वाले जो छोटे छोटे हैं ये भी मैं I think मैंने ये ऑनलाइन मंगवाया था Instagram से, just little things से, जो मैं description में डाल दूँगी मैंने कहाँ से order किए थे. ये भी मैंने जो है H&M से लिए हैं because H&M से earrings जो हैं वो बहुत ही प्यारे मिलते हैं. And if you remember, I got these earrings from where? आपको याद है? नहीं याद है? ओके, टाइम आउट. आई गॉट दिस फ्रॉम कोलाबा एंड दे आर लाइक सो चीप, दे आर लाइक फॉर 150 बट दे लुक वेरी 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 क्यूट. सो ये वाले जो ईयरिंग्स हैं ये मैंने ज़ारा से लिए थे अपने बर्थडे पे लास्ट ईयर के एंड दिस इज़ हाउ दे लुक. दे आर लाइक क्यूट लिटिल बटरफ्लाइज एंड आई लव दीज. मैंने एक ही बार पहने हैं दो एंड आई होप होपफुली इस बार बर्थडे पे भी यही वाली पहनूँ. एंड लुक एट दीज little earrings, not little big earrings, but they are so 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 gorgeous. This is how they look and I got these from H&M aur maine ek bar bhi nahi pehna hai but I will wear them now. I'm just thinking ki main kahan pe pehnu. And look at these beauties. You can wear these with Indian also and with western also and this is how they look. And I got these from Accessorize. Bahut hi amazing sale lagi hui thi 50%. So I got these from there and look at them, how gorgeous they are. I got these earrings from Zara and they are beautiful, beautiful and this is how they look. They are quite big but if you're wearing going out for a party and all, then I think you don't have to wear anything else. I mean clothes of course, but jewelry mein you don't have to wear anything else. And these earrings are my like favorite. Look at these. They are so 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 different and they are so pretty. Like look at them. And my dog is crying because maine isko band kar diya hai darwaze ke piche. Khol de kya darwaza? Gunda aa gaya, gunda. Why did you lock me, mama? Why did you lock me? So I got these earrings from Westside and these are from Swarovski. And ye jo hai main Colaba se leke aayi thi, they are like very pretty and you have to wear it like this. They're like very very pretty and these are for 150 only. These are ear cuffs. Ye maine pehen ke dikhaye the. I got these from Meesho. They're very cheap. I think 150 or maybe 200. These are from H&M. This is again from H&M. I showed you. And look at these. They are so cute. These are like safety pins. And they look so, so different. So pretty. So you just have to open it and wear it like this. And ye pura jo hai ek set hai. Iske saath ye
ईयर कफ है एंड ये एक छोटा सा ईयर रिंग है. सो आई गॉट दिस फ्रॉम जस्ट लिटिल थिंग्स एंड आई गॉट दिस फ्रॉम एक्सेसराइज. आई शोड यू अर्लियर दिस ऑल्सो आई गॉट फ्रॉम जस्ट लिटिल थिंग्स. इट हैज़ डिफरेंट कलर ऑफ स्टोन्स विच इज़ रियली प्रिटी. अगेन दिस इज फ्रॉम H&M एंड दिस इज़ हाउ इट लुक्स. दे लुक वेरी वेरी प्रिटी. एंड दिस ऑल्सो आई गॉट फ्रॉम H&M एंड दीज आर लाइक स्मॉल इयर रिंग्स. गोज विद एनी थिंग, वट एवर यू वेयर, सिंपल एंड स्वीट. एंड अबाउट दीज इयर रिंग्स, आई गॉट दीज फ्रॉम लोखंडवाला. ये मैंने अपनी शादी के टाइम पे लिया था एंड दीज आर लिटिल एक्सपेंसिव एंड लोखंडवाला इज एक्चुअली वेरी एक्सपेंसिव. तो इफ़ यू वॉन्ट टू बाई ज्वेलरी, दीज काइंड ऑफ ज्वेलरी, डोंट गो टू लोखंडवाला बिकॉज इट इज़ डैम एक्सपेंसिव. एंड ये वाले इयर रिंग्स हैं जो मैंने आई थिंक ऑनलाइन लिए थे कहीं से. दे आर लाइक टू बिग. आई बॉट देम बट आई नेवर वोर देम. आई होप मैं कभी पहनूँ इन्हें. एंड यहाँ पे मेरी कुछ रिंग्स हैं एंड दिस इज़ वन ऑफ माई ब्रेसलेट नज़र का. दिस इज़ माई फेवरेट दीज डेज. दिस इज़ टू प्रोटेक्ट मी फ्रॉम ईविल आई. एंड दीज आर माई स्टोन्स. मून स्टोन है और ये आई थिंक सफायर है. एंड दीज आर लाइक नॉर्मल रिंग्स. एंड दिस इज़ माई फेवरेट रिंग नागिन. सो लेट्स एक्सप्लोर दिस बॉक्स नाउ. ये जो है मैंने वेबसाइट से लिया था. सो आई जस्ट वेयर इट एंड शो. दिस इज़ हाउ यू वेयर इट. इट्स वेरी नाइस. यू कैन वेयर इट विद एनी थिंग. इफ़ यू वेयरिंग अ ट्यूब टॉप और ड्रेस यू कैन वेयर इट विद दैट. एंड उसके बाद इसको हम साइड में रखते हैं. आई हैव दिस रियली ब्यूटिफुल बेल्ट विच आई गॉट फ्रॉम H&M. इट हैज़ हार्ट्स ऑन इट एंड दिस इज़ हाउ यू वेयर इट. माइंड माई पजामाज, सॉरी. सो दिस इज़ हाउ यू वेयर इट. लाइक यू कैन वेयर इट विद योर डेनिम्स, यू कैन वेयर इट विद योर शॉर्ट्स. एंड उसके बाद मेरे पास एक और बेल्ट है जो कि कुछ कुछ ऐसा दिखता है. ओप्स, सॉरी. सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स. एंड आई डोंट नो, फॉर सम रीज़न मैंने ये कभी पहने नहीं हैं. बट क्यों नहीं पहने और मैंने क्यों लिए हैं मुझे समझ में नहीं आता. बट दिस इज़ हाउ इट लुक्स. इट लुक्स वेरी वेरी प्रिटी. दिस इज़ ऑल्सो अगेन फ्रॉम H&M ओनली. ये जो है ये बहुत ज़्यादा क्यूट है. लाइक इफ़ यू मेक अ चोटी, अगर आप एक चोटी बनाते हो तो उस चोटी में आप ये लगा सकते हो. लेकिन लाइक इवन इफ यू मेक अ स्मॉल पोनी ऑल्सो, तो ये पोनी अपने पोनी में ये ऐसे टिका दो तो ये बहुत ही प्यारा लगता है. एंड इट जस्ट यू जस्ट हैव टू ओपन इट लाइक दिस एंड यू हैव टू क्लोज इट लाइक दिस एंड इट इज़ लाइक रियली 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 प्रिटी. आई विल कैरी दीज थिंग्स एंड आई होप आई विल वेयर देम इन गुड़गांव. आई एम गोइंग देयर फॉर माई बर्थडे. एंड ये कुछ कुछ चेन्स हैं. देर आर मोर चेन्स. एंड ये एक अगेन वेस्ट चेन है. लुक्स लाइक समथिंग लाइक दिस. दीज आर फॉर माई ग्लासेस. ये कुछ कुछ ऐसे दिखते हैं. इट्स अ चेन बट दिस इज़ प्लास्टिक. दिस इज़ नॉट हैवी एट ऑल. दिस इज़ वेरी लाइट. एंड ये जो है इसमें स्टोन्स लगे हुए हैं. एंड यू जस्ट हैव टू यू नो पुट दीज इन योर ग्लासेस. एंड देयर इज़ वन मोर. आई हैव दीज टू एंड आई हैव this one also which has like a golden chain and pearls in it. So this is how it looks. This is again if you're wearing a jeans or something you can just tuck it in. Yahan pe ek option hai, isko aise press karna hai. Just press it and then just wear it with your jeans and I think I should wear them all. And ye jo bracelet hai ye maine apni behan ka churaya tha. चुराया नहीं था, वो एक्चुअली भूल के चली गई थी. एंड दिस इज़ लाइक रियली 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 ब्यूटिफुल. सो दिस इज़ हाउ यू वेयर इट. सो दिस इज़ लाइक माई फेवरेट. सो आई टोल्ड माई सिस्टर दैट आई एम नॉट गोना गिव हर बैक लाइक दिस ब्रेसलेट. उसके बाद है ये बहुत ही क्यूट सा एक पेंडेंट जो कि अगेन दिस इज़ फ्रॉम सर्वोस्की. एंड माई ऑब्सेशन विद मून, माई हस्बैंड नोज इट. सो ही बॉट दिस फॉर मी. And I showed you those Swarovski earrings. उसके साथ मैचिंग के ये चिकी ने मुझे
फर्स्ट वैलेंटाइन में ये मुझे गिफ्ट किया था. लाइक इट्स अ क्यूट स्वान इन इट, इट्स वेरी प्रिटी एंड देर इज अ स्टोन वाला डायमंड. डायमंड तो नहीं है बट हाँ देर लाइक स्टोन्स. एक छोटा सा ब्रेसलेट है. यू जस्ट वेयर दिस एंड एड यू कैन एड वन वॉच. इट लुक्स वेरी एलिगेंट. दिस इज माई फेवरेट. सो आई गॉट दिस फ्रॉम एक्सेसराइज अगेन. आई थिंक 70% ऑफ लगा हुआ था सो आई बॉट इट फ्रॉम देयर एंड इट्स वेरी वेरी ओल्ड बट मैंने वॉचेस संभाल के रखा हुआ है. सो दिस इज हाउ इट लुक्स. आई गॉट दिस फ्रॉम 1000 bucks ओनली. 1000 rupees ओनली. सॉरी अ लॉट ऑफ पीपल लाइक व्हाई डू यू से बक्स. 1000 rupees ओनली. सो ये जो है एक सिंपल सी चेन है जो मैंने H&M से ली थी एंड दिस चेन इज़ वेरी ब्यूटिफुल. आई ऑर्डर दिस फ्रॉम जस्ट लिटल थिंग्स फ्रॉम इंस्टाग्राम. देर इज़ अ मून एंड अ स्टार. दिस ऑल्सो आई गॉट फ्रॉम जस्ट लिटल थिंग्स. इसमें काफ़ी सारे वो हैं, लेयर्स हैं एंड दिस माई फ्रेंड गिफ्टेड इट टू मी सेइंग के यू हैव माई हार्ट रिया आई लव यू फॉर दिस. एंड ये जो है एक गोल्डन कलर की चेन है. यू कैन वेयर इट एज अ चोकर ऑल्सो. एक सिल्वर कलर की चेन है, एक पर्ल की चेन है, एक गोल्डन कलर का, ये सब कुछ है जिसमें ये स्टोन्स हैं और सेम मेरे पास सिल्वर में भी है एंड या. सो ये जो इयर रिंग्स हैं आई गॉट दीज फ्रॉम बर्शका. आई थिंक व्हेन आई वाज इन लंदन तो मैंने उस टाइम पे लिए थे. दीज आर लाइक रियली ओल्ड बट दीज आर सो डिफरेंट. सो ये वाला जो इयर रिंग है वो इस इयर रिंग से बिल्कुल अलग है एंड दिस इज़ हाउ दे लुक. लाइक एवरी टाइम इज़ लाइक तुमने गलत इयर रिंग्स पहने एंड आई एम लाइक नो इट इज़ लाइक दैट. स्टाइल है ये स्टाइल. बाय द वे आई गॉट दिस ज्वेलरी बॉक्स फ्रॉम लाइफ स्टाइल और उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस भी थे, बड़े भी थे और छोटे भी थे. पर लुधियाना के लाइफ स्टाइल से लिया था एंड आई हैड टू यू नो कैरी इट. मुझे ट्रैवल करना था तो मैंने छोटा वाला ही लिया. बट इफ़ यू ऑल्सो वॉन्ट गो टू लाइफ स्टाइल दे हैव लाइक रियली नाइस ज्वेलरी बॉक्सेज. ये वाला जो है ब्रेसलेट दिस इज़ अगेन फ्रॉम सर्वोस्की एंड चिकी गेव मी दिस. चिकी इज़ अ फैन ऑफ सर्वोस्की. दीज इयर रिंग्स आर ऑल्सो फ्रॉम सर्वोस्की. दे आर लाइक वेरी प्रिटी, वेरी क्लासी. उसके बाद ये जो यहाँ पे इयर रिंग्स हैं, दीज इयर रिंग्स दे आर लाइक रियल स्टोन्स. दीज आर रोज क्वार्ट्ज़ और उसी की मैचिंग का मतलब ये एक नेक पीस भी है. सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स. I got this from Dubai and this was really expensive. तो मुझे लूट लिया उन लोगों ने. But they look pretty. They look very pretty. I'm gonna show you one more neck piece जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है. This one. So this necklace is again from Bhula Accessorize. And ये भी काफ़ी पुराना है. And this is how it looks. It has like beautiful layers, so many layers. They're like really pretty. It was little expensive. और ये एक silver chain है जो कभी कभी like you can wear it with any top, with shirts or anything. But मैंने I think इसको एक ही बार पहना है. And the best part. So my mom, she gifted me this on my birthday last year. And this is silver. तो हमारे बंगालीज में ये बहुत पहना जाता है. लाइक वेन एवर यू वेयर अ साड़ी और समथिंग यू जस्ट टक इट इन लाइक दिस. इवन इफ यू वेयरिंग अ साड़ी और अ लहंगा और एनी थिंग, स्कर्ट के साथ भी पहन सकते हो, डेनिम के साथ भी पहन सकते हो, लाइक यू नो लिटिल टू गिव दैट बोहो लुक. एंड वॉट आई वॉज थिंकिंग इज हम इसको एज अ नेकलेस भी पहन सकते हैं एंड आई थिंक दिस इज़ लुकिंग वेरी प्रिटी. इसका हम अलग स्टाइलिंग वीडियो बनाएंगे बट दिस इज़ लाइक रियली रियली ब्यूटीफुल. माई मॉम गॉट दिस फ्रॉम कैलकटा. कैलकटा एक्चुअली बहुत अच्छी अच्छी ज्वेलरीज मिलती हैं वहाँ पे एंड इसको मैंने थोड़ा सा संभाल के रखा है बिकॉज इट्स वेरी प्रेशियस. थैंक यू मॉम. ये जो है यहाँ पे छोटा सा नेकलेस है, पेंडेंट है इसमें एंड दिस चिकी गेव मी बिकॉज ही डिड समथिंग स्टूपिड लाइक ही ऑलवेज डज एंड उसने मुझे सॉरी नोट दिया था और ये साथ में नेक पीस दिया था. एंड दिस ऑल्सो आई गॉट इट फ्रॉम एक्सेसराइज. तो मैं ये अपने बेड साइड पर रखती हूँ. जितने भी छोटे छोटे इयर रिंग्स होते हैं लाइक ये जो रिंग्स है जो मैंने पहनी हुई है, रात को मैं नहीं पहन के सोती हूँ तो मैं इसके अंदर रख देती हूँ मैंने अपने एवरी थिंग लाइक एवरी स्मॉल थिंग्स. तो मैंने अभी फ़िलहाल के लिए तो मैंने अभी इसमें ये रखा हुआ है. अगेन दिस इज़ ऑल्सो अ कमरबंद
एंड सिल्वर नहीं है बट या इट्स वेरी प्रिटी। और ये जो नेक पीस है ये भी मैंने ज़ारा से लिया है और ये कैसे क्या हो गया, ये एक्चुअली कैप्टन अपने मुंह में लेके भाग गया था। सो एनी वे यू नो हाउ इट इज़, क्योंकि मैंने बहुत पहना है ये और मुझे कमेंट्स में काफ़ी लोगों ने बैश भी किया था कि स्टॉप इट, इतना क्यों एक ज्वेलरी को पहनती हो। और ये जो है ये भी मैंने कहीं लोकल स्टोर से लिया था एंड दिस इज़ हाउ इट लुक्स, इट्स वेरी प्रिटी, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल चोकर जो कि मैंने सिर्फ एक ही बार पहना होगा। एंड आई गॉट दीज ईयर रिंग्स फ्रॉम H&M, दीज आर ऑल्सो लाइक वेरी प्रिटी। सो नाउ वी गोना ओपन दिस बॉक्स, ये जो बॉक्स है ये मेरे वॉच का बॉक्स है और काफ़ी लोगों ने मुझे बोला है कि अपने वॉच के ऊपर ब्लॉग बनाओ। भाई मेरे पास सिर्फ दो वॉच हैं तो उस पर कोई ब्लॉग बन नहीं सकता। एनीवे मैंने ये बॉक्स जो है अपना यूज़ किया है। ओके वी हैव समथिंग हियर वेरी इंटरेस्टिंग विच आई डिड नॉट ओपन। ओहो दिस इज़ फ्रॉम अर्बैनिक, अर्बैनिक ख़त्म हुए कितना टाइम हो गया है। दिस इज़ बिकिनी दिस थिंग, सो दिस इज़ हाउ यू हैव टू वेयर इट, वेयर एनी ड्रेस, वेयर एनी टॉप एंड जस्ट टाइट लाइक दिस। ये बहुत ज़्यादा पुराना है, बहुत ज़्यादा पुराना है और मैंने आज तक नहीं पहना है बट दिस इज़ लुकिंग वेरी प्रिटी, एक्चुअली आई कैन यूज़ इट, सो आई जस्ट कीप इट बैक फॉर नाउ। ये जो है आई गॉट दिस फ्रॉम बैंकॉक बिकॉज चिकी इज़ फ्रॉम मर्चेंट नेवी, तो मैं उसके लिए लेके आई थी बट आई डोंट थिंक ही विल यूज़ इट, तो आई विल ओनली यूज़ इट, सो इट हैज़ सेफ टू पिन हियर। उसके बाद ये एक ईयर रिंग्स जो मैंने लिए थे जो मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं पहने एंड आई डोंट थिंक आई विल वेयर दीज। ये जो है मेरे फेवरेट ईयर रिंग्स है, दीज आर लाइक रियली कूल विच सेज ड्रिपिंग, आई वो दिस लॉन्ग बैक एंड आई लव दिस बेल्ट, आई गॉट दिस फ्रॉम H&M, इट इज़ लाइक रियली रियली क्यूट एंड आई हैव नो आइडिया वाई आई डोंट वेयर ऑल दिस बट आई शुड। दिस इज़ वेरी ओल्ड एंड दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट्स because it has something written on it which is like really sweet. Love you guys! So this is how it looks when you wear it. It's quite pretty. So done with this box. ये जो box है ये मैंने Amazon से order किया है and मैंने एक और jewelry box order किया है because बहुत सारी jewelry है और रखने की जगह नहीं है, so वो एक दो दिन में आ जाएगा। So यहाँ पर मैंने कुछ अपनी jewelries रखी हैं like these pearls, and then these are my sisters, these earrings are like really cute, ye chiki ne mere liye order kiye the, if you see iske andar ye ek actually plant hota hai jo udta hai bahut, ye iske andar ye rakha hua hai, it's like really cute. Ye chote chote earrings hain like this heart one and these, and isme bhi kuch earrings hain jisme pearls hain। तो ये कुछ हुप्स हैं मेरे पास जिसमें सिंगल सा स्टोन है एंड इसमें स्टोन्स काफ़ी सारे हैं और ये सिंपल हुप्स हैं। सो आई कीप एवरीथिंग हियर इन दिस बॉक्स एंड दीज आर लाइक स्मॉल पर्ल्स विच आई गॉट फ्रॉम मनीष मार्केट एंड दीज आर फॉर 100 रुपीज ओनली। आई हैव दीज ब्रेसलेट्स एंड दीज आर फ्रॉम वेस्ट साइड एंड दीज आर लाइक रियली रियली क्यूट डैंगलिंग थिंग्स। एंड ये जो सिल्वर कलर के सिल्वर के ये जो हैं कॉइन वाले जो इयर रिंग्स, आई गॉट दीज फ्रॉम कोलाबा मार्केट एंड आई हैव अ रियली स्वीट थिंग विच आई वॉन्ट टू शो यू गाइज। ये तब का है जब रुदी हुआ भी नहीं था एंड रूपा शी गेव मी दिस एंड इसे पढ़ के मुझे पता लगा था दैट शी वॉज प्रेगनेंट विद रुदी एंड मैंने आज भी इसको संभाल के रखा हुआ है। You are going to be a masi. Love you. Yay! But this is really special to me, so मैंने हमेशा अपने पास रखती हूँ। तो उसके बाद हम दिखाएंगे कि हमारे पास हेयर एक्सेसरीज़ में क्या क्या है। तो ये जो कुछ हैं हेयर एक्सेसरीज़ हैं जो मैंने बहुत सालों पहले अर्बैनिक से ऑर्डर किए थे। सो वॉट यू हैव टू डू इज़ लाइक अगर आप ब्रेड कर रहे हो कुछ कर रहे हो, सो यू जस्ट हैव टू ओपन दिस एंड पुट इट लाइक दिस एंड प्रेस इट, सो दिस विल लुक लाइक दिस। मतलब अभी तो मैंने कुछ भी किया हुआ है बट दे लुक वेरी प्रिटी। दीज ऑल्सो आई गॉट फ्रॉम एक्सेसराइज एंड इसको भी अपने बालों में ऐसे लगाने का और ऐसे चिपका देने का, सो दिस इज़ हाउ दे लुक वेरी प्रिटी। लाइक आप अच्छा सा एक हेयर स्टाइल बनाओ, बन बनाओ और साइड में दो तीन लगाओ यहाँ पे, तो बहुत प्यारा लगता है। जस्ट कीप इट लाइक दैट
And this is a really cute butterfly. I got this from H&M. So this looks like this. And ye jo hai, I think I got these from Accessorize again. And if you make a bun or something, to apne as a bob pin ye aap laga sakte ho in your bun aur isko thoda sa se ghuma sakte ho taki wo ajeeb na lage. Ye thi meri hair accessories. Oh wait, I have a cute pin. It has a bee in it. And I got these also rubber bands. अगर दो चोटी बनानी हो तो ये मैंने रिबन वाली रबर बैंड्स जो हैं ये H&M से ली है. सो दैट्स इट गाइस, ये थी मेरी वेस्टर्न ज्वेलरी एंड आई होप आप लोगों को पसंद आई हो. एंड नाउ आई एम गोना शो यू ऑल माय इंडियन ज्वेलरी.